नमस्ते दोस्तों, आज हम आपको एक खूबसूरत कला दिखाने जा रहे हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखें और देखें कि यह कलाकार क्या बना रहे हैं। सबसे पहले वो सिर और आंखें बना रहे हैं और इसके बाद वो पंख बना रहे हैं और कुछ पैर भी बना रहे हैं। आखिर में एक खूबसूरत बांस का पेड़ बना रहे हैं। आखिरकार इस पंछी को देखें, बहुत आकर्षक लग रहा है। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए और भी फॉलो करें।